ए जादुई आम, आज जो शिकार बाज ने किया उसको वहाँ से गायब करके अभी के अभी मेरे सामने लेकर आओ। इतना कहते ही आम चमकने लगा। कुछ ही पलों में उसके सामने खाना आ गया। अरे वाह, कितना ताजा खाना है। ये कहकर कालू कौवा उस खाने को खाने लगता है। अगले दिन कालू कौवा सोचने लगा, आज तो मेरा मन है चील के हाथों हुआ शिकार खाने को मिल जाए। ऐसा कहकर उसने आम को हुक्म दिया। वही खाने की चोरी होने की बात पूरे जंगल में फैल गई। चील ने शाम के समय सभी पक्षियों को सभा में आने को हुक्म दिया।